अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे ही होंगे। तो हमारे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो गाइस, हमारे चैनल का नाम है रोजीदा खातून 123। तो गाइस, हमारे वीडियो में आज नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो नए दिन और नए ब्लॉग, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, देख सकते हैं यहाँ पे जो कि हमारी सिस्टर जी जो है प्याज और मिर्च मिला रही है। प्याज और मिर्च को मिक्स कर रही है। पहले मिर्च को डाले, फिर तो गैस फिर देखते हैं यहाँ पे प्याज को डाला जा रहा है। हमारी सिस्टर जी जो है प्याज को डाल रहे हैं। तो गाइस, देख सकते हैं यहाँ पे कि इसमें प्याज डाल दिए हैं। प्याज डाल दिए हैं, अब इसको गाइस मिक्स भी कर दिए हैं प्याज डालकर। तो गाइस, देख सकते हैं कि हमने प्याज डालकर इसे मिक्स कर दिए हैं। अब गाइस कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तो गाइस तेल डाल रहे हैं। तो गाइस देख सकते हैं, अब इसमें तेल डाल रहे हैं हम। और गाइस तो हम तेल डाल रहे हैं। तेल हो चुका है मेरा हल्का गरम। तो गाइस अब इसमें हम डाल दिए हैं कचरी। तो गाइस देख सकते हैं आप लोग, हमने कचरी डाल दिए हैं। और अभी 3 कचरी हो चुका है गाइस, और 1 और 4 हो चुका है, 1 और 5 हो चुका है गाइस। तो हो चुका है 5 गाइस। तो इसमें और डालेंगे कचरी। तो गाइस आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इधर में गाइस देख सकते हैं आप लोग कि इसमें बहुत सारा कचरी दे दिए हैं। अब इसमें और कचरी डालेंगे, और 1 और डालेंगे इसमें गाइस। अब इसमें और कचरी डालेंगे। तो गाइस देख सकते हैं इसमें और डलाएगा। तो देखते गाइस कैसे कचरी बन रहा है, मसूर दाल का कचरी कैसे बनाए। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहिएगा। तो गाइस देख सकते हैं कि मेरा कचरी भी तैयार हो रहा है। अब इसको अच्छे तरह से फ्राई कर ले रहे हैं। तो गाइस मसूर दाल की कचरी आसानी से बनाएं। तो गाइस देख सकते हैं कि मेरा एक छांक निकल चुका है। तो गाइस मेरा एक छांक निकल चुका है। तो गाइस देख सकते हैं आप लोग। तो गाइस देख सकते हैं कि एक छांक निकल चुका है गाइस। तो दोस्तों देख सकते हैं कि एक छांक निकल चुका है। एक छांक में इतना सारा कचरी दिया है गाइस, आप लोग समझ सकते हैं। तो फिर से डाल रहे हैं गाइस। तो देख सकते हैं आप लोग, फिर से डाल रहे हैं, और फिर से उतना ही कचरी डालेंगे जितना पहले डाले थे। तो गाइस हो चुका है मेरा कचरी का काम तमाम। तो कचरी हो चुका है तैयार। तो अब मसाला को तैयार किया जा रहा है। अब तो मसाला को तैयार किया जा रहा है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि मेरा मसाला तैयार हो रहा है। तो गाइस मेरा मसाला हो चुका है ऑलरेडी तैयार। तो मेरा मसाला तैयार हो चुका है गाइस। तो इसमें पानी डाल दिए हैं। तो गाइस मसाला तैयार होते ही इसमें पानी डाल देना है। पानी डाल देना गाइस, इसको अच्छे तरह से मिक्स कर देना है। इसको अच्छे तरह से मिक्स कर दिए हैं गाइस। तो गाइस देख सकते हैं आप लोग, और थोड़ा पानी डाल दिए हैं। तो गाइस देख सकते हैं कि अच्छे तरह से मिक्स किया जा रहा है। अब इसमें सीधी सी बात है कि कचरी इसमें डुबो देना है। सब कचरी को इसमें डाल देना है, पूरा कचरी डाल देना है, और डालकर बस ऐसे ही छोड़ देना है। तो गाइस देख सकते हैं कि कचरी को डाला जा रहा है। तो गाइस कचरी को डाला जा रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो देख सकते हैं गाइस आप लोग। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कचरी को हो चुका है मेरा सब्जी तैयार।
तो गाइस देख सकते हैं कि मेरा कचरी भी तैयार हो चुका है और मेरा खस्सी का गोश्त भी तैयार हो चुका है। तो गाइस देख सकते हैं कि हमारे अब्बू के लिए खस्सी का गोश्त आया था और हम लोग के लिए कचरी का सब्जी। तो गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोग खस्सी का गोश्त 2 पीस निकाल लिए हैं। तो मेरा कचरी का सब्जी भी तैयार हो चुका है और गाइस देख सकते हैं कि कचरी का सब्जी भी इसी में निकाल रहे हैं। तो गाइस निकाल रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो गाइस चलिए अब रोटी को अच्छी तरह से पका लेंगे। तो गाइस रोटी को पका रहे हैं। तो गाइस आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय। तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब